वेलकम टू अवर चैनल माई सुपर बाइट्स के स्टडी बाइट्स में. इन वीडियो सीरीज में हम लोग प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं और आज हम ले रहे हैं इंग्लिश का लेवल 2 लैंग्वेज 2 का पेपर. तो देखते हैं क्या क्वेश्चंस हैं इसमें. क्वेश्चन नंबर 61, व्हिच ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स इज अ नाउन. नाउन बताना है. इंटरेस्टिंग, कोई नाउन नहीं है. डेवलप, ब्रेव, कुछ नहीं है. नाउन क्या है यहाँ पे? टीचर. बहुत सिंपल क्वेश्चन है. तो इसका आंसर है टीचर, सी. 62, फिल इन द एप्रोप्रिएट डिटर्मिनर. I have not got any money in my bank account. Correct answer any hai. Few money mein not nahi aayega. A bilkul nahi use hota hai money ke liye. Few bhi nahi aayega kyunki wahan not likh raha hai. 63. Supply the correct form of the verb remember in the following sentence. I remember your name. Present mein hai bilkul, isliye remember aayega. Ya soch rahi thi, aisa nahi hai. So the correct answer is B, I remember your name. 64, pick out the correct verb form. She was walking along the road when she met him. Simple hai ye bhi, ki wo chal rahi thi road par jab wo se mili. Have met him, was meeting, meet nahi aayega. Kyunki dekhiye, she was walking ke saath mein met lagega. 65, supply a model which expresses ability. All of them dash speak 3 languages. तो क्या आंसर आएगा? Can. May possibility होता है. Must तो बिल्कुल जरूरी के लिए होता है. Will be future का होता है. But can. Can. I can do this. Can मतलब ability. 66. We must come back by 6. Must. Compulsion है. जरूरी है. आपको बोला गया 6 बजे तक वहां पहुंच जाइएगा. तो क्या है? Necessity. मतलब जरूरी है. कंपल्सरी है. तो इसलिए नेसेसिटी इज द राइट आंसर, डी. 67, कंप्लीट द फ्रेजल वर्ब इन द फॉलोइंग सेंटेंस. यू मे ट्राई हार्ड टू हाइड द ट्रूथ बट वन डे द ट्रूथ विल कम आउट. बाहर आ जाएगा. आप कितना ही ट्रूथ को अंदर छुपाने की कोशिश करें, एक दिन वो बाहर आ जाएगा. कम आउट, कम आउट मतलब ओपन में आ जाएगा. तो करेक्ट आंसर है सी. क्वेश्चन नंबर 68, complete the phrasal verb in the following sentence. People have been complaining about the prices going up. Jo mehngai badhti hai mane going up, upar ki taraf. To answer hai A. 69. Complete the phrasal verb in the following sentence. Many parents were at the railway station to see off their children. See off karne chal rahe ho aap. Aise bolte na, see off mane chhodne, station tak chhodne. To usko bolte see off. Question number 70. Which one of the following phrasal verbs means to remove? Hata dena. Gayab, bilkul hata dena matlab take off. I have taken off your name. Matlab maine aapka naam wahan se hata diya hai. The correct answer hai B, taken off. We decided to put off our visit to Kashmir till October. To dekhiye, kyunki October bataya hai ki aap, humne apni visit October tak tal di hai. Matlab October tak humne put off kar di hai. Matlab postpone kar di hai. Aage khaska di hai. Mane postpone kar di hai. Matlab answer hai D. Question number 72. There isn't enough money, so we must cut down expenses. Paisa zyada nahi hai, isliye cut down karna. Matlab thoda kam use karna hai. Matlab reduce in size or amount is the correct answer. Stop nahi karna hai. Rokna nahi hai. Revise nahi. Increase nahi. Balki reduce karna hai. Thoda kam kharch karna hai. Question number 73. They are repairing the bridge. Ab dekhiye iska passive aayega. The bridge is being repaired. Kyunki ing form hai. Are repairing hai. To iska is being ing aa jayega. The bridge is being repaired. Correct answer is C. Question number 74. Pick out the correct passive voice of the following sentence. They carried the injured player off the field. Off the field matlab बाहर ले जाना. वो उन्होंने इंजर्ड प्लेयर को बाहर लेके गए. तो क्या आएगा इसका? द इंजर्ड प्लेयर वॉज कैरिड ऑफ द फील्ड बाय देम. ठीक है ना, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट इंटरचेंज हो गए. नेक्स्ट क्वेश्चन है 75. ही सेड, कविता, व्हेन इज द नेक्स्ट ट्रेन. अब हमको इसको रिपोर्टेड स्पीच में करना है. तो क्वेश्चन मार्क है, तो नेचुरली क्या हो जाएगा? ही आस्क्ड कविता व्हेन द नेक्स्ट ट्रेन वॉज.
ये आ गया डी इज द करेक्ट आंसर. आप इसके लिए हमारे वीडियोस देखिए ये रिपोर्टेड स्पीच वगैरह पर, इवन मॉडल ऑक्सिलरीज पर जो क्वेश्चंस हमने पहले डिस्कस किए हैं सारे टॉपिक्स पे बने हुए हैं. क्वेश्चन नंबर 76. द डॉक्टर सेड टू मी डू नॉट स्विम इन कोल्ड वाटर. अब जो भी डॉक्टर कहता है वो एडवाइज होता है, तो उसने एडवाइस किया है नॉट टू स्विम इन कोल्ड वाटर. तो करेक्ट आंसर इसका क्या है, सी. क्वेश्चन नंबर 77. पिक आउट द सेंटेंस व्हिच हैज द सेम मीनिंग एज द फॉलोइंग सेंटेंस. नो पर्सन इन विलेज इज एज वाइज एज माय अंकल. मतलब गांव में कोई ऐसा आदमी नहीं है जो मेरे अंकल जितना बुद्धिमान हो. तो इसका करेक्ट होगा माय अंकल इज द वाइजेस्ट पर्सन इन माय विलेज. मेरे अंकल सबसे बुद्धिमान व्यक्ति हैं मेरे गांव के. तो ए आंसर राइट है. 78. पुट आउट द एप्रोप्रिएट क्वेश्चन टैग फॉर द फॉलोइंग स्टेटमेंट. अभी ये सिलेबस में मेंशन नहीं है बट फिर भी आपको आना चाहिए क्वेश्चन टैग. यू डिडंट सी हिम डिड यू. देखिए नेगेटिव अगर डिडंट है तो पॉजिटिव आएगा डिड, बाकी तीनों ऑप्शन नेगेटिव है. तो करेक्ट आंसर है बी डिड यू. एक्स 79. द वर्ड एडवोकेट इज सिमिलर इन मीनिंग टू, ये तो सबको पता है एडवोकेट माने लॉयर. डी 80. Which one of the following words is similar in meaning to the word precise? भाई इतना लंबा चौड़ा घुमा फिरा के क्यों बोलते हो, precise नहीं बोल सकते क्या? Exact मतलब बिल्कुल to the point बोलो भाई. तो ये है correct answer is exact. Question number 81. The opposite of the word familiar is. Familiar माने होता है बिल्कुल जान पहचान का, तो इसका opposite होगा strange यानी कि बिल्कुल ही अनजान. ठीक है. क्वेश्चन नंबर 82. द वर्ड क्रिएटिव इज ऑपोजिट इन मीनिंग टू. क्रिएटिव का तो डिस्ट्रक्टिव है, बहुत इजी है. क्रिएटिव बनाने वाला, डिस्ट्रक्टिव बिगाड़ने वाला. क्वेश्चन नंबर 83. पिक आउट द वर्ड व्हिच हैज बीन करेक्टली स्पेल्ट. अब आपको मैंने पहले भी बताया कि जस्ट वर्ड का अंदाजा लेके अलग से लिख लीजिए, कंफ्यूज नहीं होना, क्योंकि यहाँ पे आपको कंफ्यूज किया जा रहा है. तो करेक्ट आंसर है सी ओ बी ई डी आई ई एन टी ओबीडिएंट. क्वेश्चन नंबर 84. व्हिच वन ऑफ द फॉलोइंग वर्ड्स हैज बीन करेक्टली स्पेल्ड. अब यहाँ तो भाई बहुत बड़े बड़े ग्रामेरियंस गलत स्पेलिंग लिख देते हैं, आपने बुक्स में भी बहुत गलत देखा होगा. करेक्ट स्पेलिंग होती है जी आर ए एम एम ए आर. और मैंने देखा है बहुत सारे टीचर्स इवन बुक्स में और कई जगह जी आर ए एम एम ई आर लिखी होती है, जो कि गलत स्पेलिंग है. राइट स्पेलिंग है जी आर ए एम एम ए आर. अब आपको कुछ पोएटिक लाइंस दी हुई हैं, उसमें आपको कुछ फिगर्स ऑफ स्पीच या फिर जो भी पोइट्री से रिलेटेड है वो आपको पहचानना है. देखिए मैं लाइंस पढ़ती हूँ. साइलेंस हैथ बाउंड दी विद हर फेटल चेन. साइलेंस माने चुप्पी, उसको पर्सोनिफाई किया है और ये मेटाफर है डेथ के लिए, क्योंकि फेटल चेन मतलब खत्म कर दिया है, मार दिया है आपको डेथ ने, बिल्कुल साइलेंट कर दिया है. निग्लेक्टेड म्यूट एंड डेजोलेट आर दाओ. अब तुम बिल्कुल ही निग्लेक्टेड हो, मतलब इग्नोर्ड हो, मतलब कोई तुम्हारी तरफ अब तुम्हारी लाइफ ही नहीं है. म्यूट हो, चुप हो, डेजोलेट हो मतलब अकेले पड़े हुए हो. लाइक एक सिमली आ रही है, रुइंड मॉन्यूमेंट ऑन डेजर्ट प्लेन. एक खंडर की तरह, रुइंड मॉन्यूमेंट होता है खंडर जो कि रेगिस्तान में अकेला चुप पड़ा हुआ है. मे बी माय मॉर्टल वेकेंट वंस अगेन. हो सकता है, कोई पॉसिबिलिटी है क्या कि ये मेरा मॉर्टल मतलब तुम वापस जिंदा. मॉर्टल बींग जो वो होता है जो जिंदा होता है और फिर मर जाता है, जिस के पास डेथ आ सकती है, जिसको डेथ अपने में दबोच सकती है. तो क्या तुम वापस से जिंदा हो सकते हो? वेकन मींस जग जाना. हाफ ऑफ माय कंट्री, तुम मेरे कंट्री के म्यूजिक हो. हाफ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होता है, तो उसको पर्सोनिफाई किया है और मेटाफरिकली बोला गया कि तुम मेरे कंट्री के म्यूजिक हो. लेट मी स्ट्राइक द स्ट्रेन. तुम वो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट हो, तो क्या मैं तुम्हें वापस बजा सकता हूँ? तो बहुत ही सेंटिमेंटल लाइंस हैं ये, लेकिन हमें क्वेश्चंस देखने हैं. क्वेश्चन नंबर 85. द लाइन लाइक रुइंड मॉन्यूमेंट ऑन डेजर्ट प्लेन इज एन एग्जांपल ऑफ सिंपली, क्योंकि लाइक वर्ड आया है और कंपेयर किया है वो डेड को किससे, एक
खंडर से जो कि रेगिस्तान में है, मतलब अकेला है. क्वेश्चन नंबर 86, विच ऑफ द फॉलोइंग फ्रेज गिव्स अस एन एग्जांपल ऑफ एलिट्रेशन. तो एलिट्रेशन यहाँ पर स्ट्राइक द स्ट्रेन है क्योंकि एस एस रिपीट हो रहा है. जब कॉन्सोनेंट या एजोनेंस रिपीट होते हैं एक लाइन में तो वो म्यूजिक देते हैं और उनको एलिट्रेशन बोलते हैं. आप प्लीज़ हमारे वीडियो ज़रूर देखिए जो फिगर्स ऑफ स्पीच पर या लिटरेरी टर्म्स पर बने हुए हैं. अ सोनेट यूजली कंटेन्स 14 लाइन्स. आंसर 14 है. दो तरह के सोनेट्स होते हैं. एक होता है पेट्रार्कन सोनेट जिसका स्ट्रक्चर होता है 8+6, दूसरे का होता है 4+4+4+2, तो उसको कहते हैं इंग्लिश सोनेट. और 14 लाइंस के अंदर ही पूरा का पूरा सोनेट होता है और इसके ऊपर भी हमने वीडियो बनाया हुआ है. क्वेश्चन नंबर 88, यहाँ पर हमको फोनेटिकल ट्रांसक्रिप्शंस करने हैं. हमने फोनेटिक्स के ऊपर दो वीडियोस बनाए हैं, ट्रांसक्रिप्शन पर बनाना बाकी है. तो देखिए लाइक, लाइक में होता है आई आई माने टिप थॉन्ग, तो हमारा करेक्ट आंसर है ए. ट्री, ट्री, ट र और बड़ा ई. बड़ा ई कैसे लिखते हैं, जैसे सी में लिखा हुआ है आई और दो डॉट, तो करेक्ट आंसर है सी. बीज, अब बीज है ये, द है, थ नहीं है, तो बी और सी तो कैंसिल हो जाते हैं क्योंकि उसमें थ की वॉइस दी है थीटा. अब द है, ए और डी में आपको ढूंढना है, तो दीज, बड़ा ई है तो आई के बाद दो जो कॉलन का साइन है वो और ज, तो करेक्ट आंसर है डी. आशा करते हैं कि आपको ये सारे क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे, इनसे आपको कुछ पैटर्न भी पता चला होगा. टीचिंग मेथडोलॉजी के इनमें क्वेश्चंस नहीं है, हो सकता है ये सिलेबस में बाद में इंक्लूड करे गए हों, तो उस पर तो हम बहुत सारे मॉडल टेस्ट पेपर्स आप अभी आपको अपनी तरफ से बना के देंगे. ये तो कुछ प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर्स थे जो कि आपके एग्जाम्स में आते रहे हैं. अब हमारी तरफ से काफ़ी क्वेश्चन पेपर्स नए बनाए जाएंगे, इसलिए चैनल के साथ बने रहिए, फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और प्लीज़ लाइक के बटन को स्मैश करिए. देखते हैं कितने लाइक्स आते हैं, तभी हमें इनकरेजमेंट मिलेगा नए से नए वीडियोस बनाने का. थैंक यू.